BS6 स्टेज 2 टाटा 712 ऑटो रीजनरेशन ऑन है इसका। अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो कृपया उसे चलाते रहें, गाड़ी को बंद ना करें। अगर आप खड़े हो तो इसको रीजनरेशन होने दें। इसमें प्रोसेस में कम से कम भी आधे घंटे का टाइम लगेगा, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। जब ये DEF की लाइट हट जाएगी और रीजनरेशन ऑन हट जाएगा ऊपर से, अपने आप इसकी रेस बढ़ेगी, कम भी होगी फिर बढ़ेगी।